दोस्तों इस गरीब लड़के की माँ नहीं थी और ये गरीब लड़का मूली को काटकर अपने लिए गाड़ी बना रहा था। तभी वहाँ पर कुछ लड़के आते हैं और उसकी ये हालत देखकर उसका बहुत ही ज्यादा मजाक बनाने लग जाते हैं और उसकी मूली की गाड़ी को तोड़कर वहाँ से चले जाते हैं। तभी वहाँ पर उस लड़के का बड़ा भाई आ जाता है। माँ के मर जाने के बाद उसका बड़ा भाई ही उसका ध्यान रखता था। वो लड़का अपने छोटे भाई के लिए एक लकड़ी का टुकड़ा लाता है, उस पर अपनी मस्त कलाकारी करनी शुरू कर देता है। उस लड़के ने अपने छोटे भाई के लिए लकड़ी से कुछ ऐसा बनाया जिसे देखकर आपके होश उड़ जाएंगे। लेकिन उसे देखने से पहले हे माता रानी, जो भी इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करेगा, देवी माँ उसके और उसके परिवार के सभी सपने पूरे कर देंगी। उस लड़के ने अपने भाई के लिए लकड़ी की बहुत ही सुंदर गाड़ी बना